जय हिंद गाइस, वेलकम बैक ऑन यो हंगर। और कुछ भी शुरू करने से पहले मैं आपको मिलाता हूँ त्रिशा मोमोज के ओनर से। हैव अ लुक। ये हमारे मैक्स जी, थोड़ा सामने से दिखाइए मैक्स जी को। हाय बोलो मैक्स। हाय। Okay, so jokes aside, we are in Trishay Momos right now and I think so आपने हमारी पुरानी वीडियोस देखी होंगी जिसमें हमने आपको बताया था टॉप 3 बेस्ट प्लेसेस जहाँ की आप गोरखपुर में मोमोज खा सकते हैं। उसमें ऑन द टॉप देयर वाज Trishay Momo एंड लेटर ऑन वी थॉट कि चलो भाई अगर कोई जगह एक लिस्ट में अपना नाम बताती है तो एटलीस्ट उसकी एक इंडिविजुअल वीडियो तो बनती है। वैसे ओनर अपनी कुर्सी छोड़ के थोड़े पीछे खड़े हैं। ये मैक्स भाई साहब फिलहाल जिम्मा संभाले हुए हैं, तो हमने भी सोचा थोड़ा मैक्स से भी आपको मिलाते हैं और कुछ चीज़ों के भी बारे में बताते हैं आपको त्रिशा मोमो के अंदर जो कि हैं अभी। तो मोमोज एज यूजुअल हम आए थे टेस्ट करने की क्या वाकई में वो पुराना वाला दम बरकरार है इन मोमोज में या नहीं, और साथ में इनका चिकन चाउमीन एक है जो कि बड़ा फेमस है। मतलब मुझे लगता है आर्मी पब्लिक स्कूल का अगर कोई हमारा व्यूअर हो तो वो बहुत आराम से बता सकता है, कूड़ा घाट एरिया या आर्मी पब्लिक स्कूल का, कि कितना ज़्यादा फेमस है ये चिकन चाउमीन इनका। तो वी वर हियर एंड वी वर शूटिंग फॉर सम प्लेस एंड लेटर ऑन वी थॉट कि चलो भाई त्रिशा चल के ट्राई करते हैं, देखते हैं मोमोज खा के कि खासियत कुछ यूं ही बरकरार है या कुछ तब्दीली आई है बदलते वक्त के साथ। ओके, खासियत से पहले दो प्लेट खा चुके हैं, उसके बारे में क्या? अच्छा चलो ठीक है। तो अभी हम ऑलरेडी 2 प्लेट खा चुके हैं और ये हमारी वैसे 4 खा लिया, 2 3 हाफ के 4 प्लेट, मतलब 2 प्लेट्स खा लिए मैंने और शुभम ने मिल के। और ये अगला है जो कि 5वां प्लेट है हमारा और इसको भी हम ख़त्म करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। तो पहले एक बार फीलिंग दिखाते हैं आपको। लॉकडाउन में एक बात बताऊं, मैं शॉप ये बंद थी, घर से ये सर्व कर रहे थे लेकिन फंक्शनल थे। और फेसबुक पे यो हंगर का पेज है, अगर आप नहीं सब्सक्राइब किए हैं, नहीं देखते हैं तो देखिए, वहाँ पे हमने इनकी वीडियो डाली थी। तो फिर से फीलिंग्स तो हैं ही। एक चीज़ है जो हमें भी लगती है कि त्रिशा मोमो के मोमोज के साइजेस थोड़े छोटे हैं, बट बहुत जेन्युइन बात ये है कि अगर आप मोमो के साइजेस बड़े करेंगे तो ऑब्वियसली आपको कोटिंग थिक करनी पड़ेगी। तो थिक कोटिंग करने से बढ़िया है कि कोटिंग थिन रहे और मोमोज के साइज छोटे रहे, टेस्टी रहे तो चलेंगे। तो सारी चीज़ें जो अंदर रहती हैं वो बरकरार हैं और टेस्ट भाई माशाल्लाह क्या बात है। और गाइस वो मुझे तीखापन है ना मोमोज का, जो अदरक का सैलाब मिलता है यहाँ पे, वो कहीं नहीं मिलता है यार, लिटरली। मतलब बहुत सारी जगहों पर हम खाते हैं, आपको पता है, बट ये वाला तीखापन ना जो ऐसे अंदर तक आत्मा को गर्म कर दे, तीखा ऐसा कि आपकी बॉडी हीट जो है वो बढ़ जाए, वो वाली चीज़ है इसके अंदर। अब बेसिकली पहाड़ों में कल्चरी मोमोज का ऐसे ही है कि वो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, काली मिर्च हुआ, गार्लिक हुआ, सॉरी जिंजर हुआ, गार्लिक हुआ, ये सारी चीज़ें आपका बॉडी टेम्परेचर राइज कर देती हैं और वो चीज़ें औसम मात्रा में, प्रचुर मात्रा में इसमें मिलेंगे आपको। एंड नाउ ट्राइंग फॉर दिस डिश जो कि हमने अपने चैनल पे कभी नहीं दिखाई आपको, वो है यहाँ का चिकन चाउमीन। बड़ा यूनिक स्टाइल देखा मैंने चिकन चाउमीन बनाने का। इनका चाउमीन अलग प्रिपेयर हो रहा है एंड चिकन अलग प्रिपेयर हो रहा है, हम दोनों को मर्ज करके एक बढ़िया सी कोटिंग बना के चाउमीन के ऊपर दे रहे हैं। तो ये लेयरिंग जो है आपका कुल मिला के चिकन चाउमीन बना रही है। मैं आपको एक छोटी सी बाइट लेके दिखाऊं तो तो काफ़ी अच्छे से कुक्ड चिकन है, मतलब एकदम अलग चीज़ है, लेकिन जब दोनों साथ में आ रहे हैं ना एक बहुत अच्छा सा टेस्ट लग रहा है कि क्रिएट हो गया हो। सो दिस इज द चिकन चाउमीन एंड इट्स गुड, इट्स रियली गुड। मिली सिंह चाइनीज़ डिशेस या ऐसे मोमोज में
और चाउमीन में अगर कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी जगह आप खोज रहे हो ना जहाँ पे वो एकदम नॉर्थ इंडिया वाला तीखापन वाला टेस्ट मिल जाए, तो यार वो त्रिशा मोमोज में आपको मिल जाएगा। तो बहुत ज़्यादा आपको बताएंगे नहीं, आप यहाँ पे आके खाइए। रेट लिस्ट में आपको बता दूँ तो रेट लिस्ट कहीं आस ही पास था इसका, थोड़ा घूम के मैं आपको दिखा देता हूँ भाई। रेट लिस्ट था ना, कहाँ गया वो? हाँ, तो ये रेट लिस्ट रही त्रिशा मोमोज की। वेज मोमोज स्टीम 60 और फ्राई करा सकते हैं आप 20 रुपये बढ़ेंगे। चिकन मोमो हाफ 5 पीस 40 रुपये। एंड बाकी चाउमीन की वेराइटीज़ हैं जो कि आपका 80 रुपये से लेके 200 रुपये तक हैं। तो ये है इनकी प्राइसिंग ओवरऑल। बाकी अभी हम आपसे लेंगे इजाज़त, और पहले मैक्स भाई से एक बार और आप मिल लीजिए। ये काटते नहीं है मैक्स भाई। अरे इधर देखो, इधर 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 इधर। तो अगर आपको मैक्स भाई पसंद आए हो और ये वीडियो पसंद आई हो, और आप लिटरली यू आर वन ऑफ द पर्सन जो कि त्रिशा मोमोज पे काफ़ी पहले से आ रहे हैं जस्ट लाइक अस, तो आप चाहते हो कि ये जगह प्रमोट हो या इसके बारे में लोग जाने, तो प्लीज़ शेयर कीजिए इस वीडियो को। अगर ये वीडियो अच्छी लग रही हो और आप और ऐसे कंटेंट्स देखना चाह रहे हो तो आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पेजेस मेरे फूड प्रेमी.in और मेरे साथ कैमरा के पीछे गोरखपुर फूड्स के पेजेस पे फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे हम और भी बहुतेरे कंटेंट्स डालते हैं। यूट्यूब वीडियो बस एक पार्ट है उस पूरी मुहिम का, जो फूड सेक्टर में हम एक रिवॉल्यूशन लाना चाहते हैं कि हर एक जगह की डिश आपको पता हो, उसका एक फर्स्ट पार्ट है ये यूट्यूब। और ज़्यादा इसको एक्सपेंडेड तरीके से आपको देखना है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेजेस पे हमें फॉलो करें, और मैक्स भाई के लिए इस वीडियो को शेयर कर देना, नहीं समझ में आई तो भी। सो मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, और अपना इस चाउमीन को और मोमोज को ख़त्म करना चाहेंगे हम। सो जय हिंद, सी यू सून।